दहलीज़ मुहम्मद पे बिछोना होता। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम हकीम साहब, मैं मिसेस सलीम बात कर रही हूँ ब्राइटन से। मैंने आपको पहले भी कॉल की थी ना, अच्छा, तो आपने मुझे खांसी के लिए बताया था मेथी दाना उबाल के उसमें अजवाइन डाल के मैं खाई जा रही हूँ, लेकिन यकीन करें जरा भी फर्क नहीं है। खांसी खाना नहीं है, उसको कावा बनाकर पीना है। नहीं नहीं नहीं, सॉरी, उसका मैं कावा पीती हूँ, टी बना के उसको नहीं खाती वो अच्छा, खांसी नहीं जा रही है अब। नहीं बिल्कुल भी नहीं, बल्कि मुझे लगता है मोकस मेरा काफी पता नहीं बढ़ गया है, क्या चक्कर है, ये निमोनिया बताते हैं ना अंदर डॉक्टर मुझे। अच्छा, ये बताएं कि आप ग़िज़ा में क्या खा रही हैं आजकल? ग़िज़ा में तो पता नहीं, थोड़ा बहुत गर्मी फ्रूट लगी लेती। होगी, ठंडा-ठंडा पानी पी रही होंगी, आइसक्रीम खा रही होंगी। नहीं, मैं आइसक्रीम नहीं खाती, 3 साल हो गए। ठंडा पानी नहीं पीती जब से मुझे ये तकलीफ हुई है ना, ये मोकस बन रहा है और सांस है। दूध और डेयरी अशिया की कितनी इस्तेमाल करती हैं? अच्छा, दूध और डेयरी भी नहीं लेती। किसी ने मुझे बताया था पाकिस्तान में कैमल मिल्क, तो वो मैं डब्बे मंगा लेती हूँ, कभी कभार वो पी लेती हूँ। नहीं, कैमल मिल्क, आप मिल्क वाली डेयरी अशिया जो है ना, न इस्तेमाल करें, कुछ दिनों के लिए छोड़ दें। आपका म्यूकस खुद ब खुद कम होना शुरू हो जाएगा। दूसरा, आप जो है रात को सोते वक़्त क्या चाय वग़ैरह पीती हैं या आप कोल्ड ड्रिंक वग़ैरह पीती हैं? क्या क्या पीती हैं रात को सबसे आखिर में, सोने से पहले? सबसे आखिर में मैं कोशिश करती हूँ कि ग्रीन टी पी लूँ, लेकिन सम टाइम मैं वो भी नहीं पीती। अलबरका ट्रस्ट का मंशूर, आओ गम समेटें खुशियां बांटें। अलबरका वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल ने पैदाइश की खुशी से लेकर मौत की गमी तक इंसानी जरूरियात को मद्देनजर रखते हुए यतीमों, बेवाओं, बेसहारों, जरूरतमंदों और सफेद पोशों की मदद को इबादत समझते हुए इस अजीम फरीजे को सरअंजाम दे रही है। सिंध और बलूचिस्तान में अलबरका ट्रस्ट आपकी ज़कात, अतियात और सदक़ात की बदौलत इन्हें तन्हा नहीं छोड़ता और इनकी जरूरियात को पूरा करने की हर मुमकिन कोशिश की जाती है। माहाना डोर टू डोर फूड पैक्स की फराहमी के साथ साथ रमजानुल मुबारक में हजारों मुस्तहिकीन के लिए स्पेशल फूड पैक्स सहर व अफ्तार का एहतमाम किया जाता है। आप भी अपनी ज़कात अलबरका ट्रस्ट को दीजिए। राब्ता कीजिए 01216677 अच्छा, तो नॉर्मल रूटीन में खाना खाना रात को सोने से कितनी देर को पहले खाती हैं? मैं तो जी 6, 7, 8 बजे तक खाना खा लेती, क्योंकि मेरी कोई 2 मेडिसिन है ये निमोनिया की ना, उसको कम करने के लिए इन्होंने मुझे दी है। 3रा साल हो गया, 2 साल तो मैं स्टेरॉइड पे थी, फिर 3रे साल इन्होंने मुझे ये दी, तो ये काफी स्ट्रॉन्ग है, जिससे मुझे वीकनेस भी बहुत हो रही है, खड़े खड़े लगता है मैं गिर रही हूँ। नहीं, खास तौर पर सीने के जो अमराज के शिकार होते हैं ना, तो उनको दमा भी रहा है ना आपको? जी, मुझे सांस की तकलीफ है। जी। चलिए, आप प्रोग्राम देखें, मैं जिक्र करता हूँ। अच्छा, मिसेस सलीम है, आपकी उम्र जो है वो आपने बताई नहीं है, लेकिन ये कि आप बता रही हैं पहले भी आपने कॉल की है, लेकिन आपकी खांसी नहीं जा रही है। आपको खांसी के लिए ये बेहतरीन नुस्खा है जी। मुझे नहीं मालूम कि आपको क्यों इफ़ाक़ा नहीं हो रहा, क्या बदपरहेज़ी हो रही है, क्या मामला हो रहा है, लेकिन खांसी के लिए एक नुस्खा ये है। दूसरा नुस्खा मेरा ये है कि आप क्या करें, अदरक का जूस ले लें 1 टीस्पून, कलौंजी का तेल ले लें 1 टीस्पून, और इसी तरीके से आजकल और दूसरा जो है वो तीसरा जो है वो शहद ले लें। ये 3 चीज़ें सुबह नहार मुँह आप इस्तेमाल करें, आप ये देखें आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। अच्छा, एक और नुस्खा मैं आपको बताता हूँ आपके लिए, जिससे आपका बलगम भी कंट्रोल होगा, आप खाँसी भी आपकी कंट्रोल होगी। मुलट्ठी का पाउडर ले लें, मुलट्ठी मिल जाती है, मुलट्ठी का पाउडर भी हमारा यहाँ से मिल जाता है। मुलट्ठी का पाउडर ले लें, तकरीबन आप 1 टेबल स्पून, और 2 टेबल स्पून आप उसमें शहद डाल दें, और उसमें तकरीबन हाफ टी स्पून उसमें ब्लैक पेपर भी डाल दें। इसको मिक्स कर लें। जब भी आपको खांसी है उससे पहले थोड़ा-सा इसको चाट लें, उसके बाद चाट लें, तो इससे इंशाअल्लाह आपको काफ़ी फ़ायदा होगा।